गाइस आज करेंगे ऑयल पेस्टल कलर से ड्राइंग। और आपने बोला था भैया कुछ अलग ड्रॉ करो, तो आज मैं अलग ही ड्रॉ करूंगा क्योंकि मैंने यूट्यूब पे सर्च करके देख लिया है हाउ टू ड्रॉ अलग। मस्त वाला वीडियो मिल गया जो कि अभी मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, लेकिन मेरे पास वो तो है ही नहीं जो वो वीडियो में यूज कर रहा था। पता नहीं उसका नाम क्या है, आप बता देना। और उसी के जगह पे मैं यहाँ पे स्केल का यूज कर रहा हूँ। अगर वो आपके पास भी ना हो तो कोई बात नहीं, आप भी ऐसे ही कर लेना। और मैं यहाँ पे ट्री बना रहा हूँ, देखता हूँ जैसा मैंने देखा था वैसा बनता है कि नहीं। चलो इसे मैं यहाँ पे पेपर से दबा रहा हूँ, आप भी पेपर से ही दबाना वरना खराब हो जाएगा। क्योंकि जब मैं इसे स्केल से दबाने का कोशिश किया तो सारा कलर स्केल पे ही चिपक गया। ये सब मैं पहले ही ट्राई कर लेता हूँ ताकि मैं आपको प्रो आर्टिस्ट लगूं। आपको लगेगा मैं प्रो हूँ क्योंकि मैंने जो भी कुछ किया वो परफेक्टली हुआ, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं सब कुछ पहले ही ट्राई